क्या आपने कभी आईने के सामने खड़े होकर अपने पेट को देखा है और दिल में सवाल आया है कि आखिर ये ढलकता हुआ नरम सा ढोल जैसा पेट ख़त्म क्यों नहीं हो रहा क्या सुबह पेट कुछ ठीक लगता है लेकिन शाम होते ही ऐसा महसूस होता है जैसे पेट नीचे को लटक रहा हो और क्या आप भी इन लोगों में शामिल हैं जो कम खाते हैं मगर फिर भी पेट के मसले से परेशान हैं अगर हाँ तो ये वीडियो आपके लिए है वीडियो शुरू करने से पहले एक बात ज़रूर बताएं कि आप किस सिटी से ये वीडियो देख रही हैं कमेंट में अपना शेयर ज़रूर बताइएगा ताकि मुझे पता चले कि मेरी फैमिली कहाँ कहाँ तक मौजूद है अब ये सवाल है कि ढोल जैसा पेट क्यों बनता है ज़्यादातर लोग समझते हैं कि पेट सिर्फ ज़्यादा खाने से निकलता है लेकिन आप जानती हैं कि अक्सर अवतार पेट अंदरूनी चर्बी कमज़ोर मसल्स और ख़राब हाजमे की वजह से लटकता है क्या आपने कभी गौर किया है कि कुछ लोग दुबले पतले होने के बावजूद पेट के मसले का शिकार रह रहते हैं इसकी वजह यह है कि जब आंतों की ईद गिचर चर्बी जमा हो जाए और पेट के मसल्स कमज़ोर हो जाएं तो पेट बाहर की तरफ आता है ख़ास तौर तो पर जब हारमोन बिगड़ जाएं और नींद पूरी ना हो और जहन दबाव ज़्यादा हो अब ज़रा आप खुद से सच बोल जवाब दें क्या आप ज़्यादा देर तक बैठी रहती हैं क्या आप खाने के बाद फ़ौर पानी पी लेती हैं क्या रात का खाना देर से होता है क्या पेट अक्सर गैस से भरा रहता है और क्या नींद पूरी होती है अगर इन में से दो सवालों का जवाब भी हाँ है तो यही वो वजूहत हैं जो आपके पेट को ढोल जैसा बना रही हैं अब ये बात आप जहन में बिठा लें कि ना सिर्फ कम खाने से पेट ठीक होता है और ना ही वर्जिश करने से असल तब्दीली तब आती है जब हाजमा दुरुस्त हो हारमोन मतवाजन हो और जिसम रोज़ाना हरकत में हो क्या आपने कभी देखा है कुछ लोग वर्जिश भी करते हैं मगर पेट फिर भी नहीं जाता वजह यह है कि वो अंदर से जिसम को ठीक ही नहीं करते अगर आप वाकई पेट को अंदर से ठीक करना चाहती हैं तो मैं आपको बहुत ही ज़बरदस्त और सादा से ताकतवर टिप्स बताने लगी हूँ तो सबसे पहले सुबह खाली पेट एक गिलास नीम गर्म पानी लें और इसमें आप आधा चम्मच अजवाइन डाल दें और चंद कतरे नींबू के शामिल करके पिएं। क्या आप जानते हैं कि अजवाइन गैस को ख़त्म करते हैं और लीम चर्बी को पिघालने में मदद देता है शाम के वक्त अदरक और सौंफ के साथ सब्ज़ चाय पीना भी पेट के अंदरूनी चर्बी को आहिस्ता आहिस्ता कम करता है और एक अहम सवाल क्या आप खाने के बाद फ़ौर पानी पीती हैं अगर हाँ तो आज ही से ये आदत को छोड़ दें क्योंकि ये पेट को फुलाने में सबसे बड़ी वजह बनता है आपको मालूम है कि सही खाना भी गलत वक्त पर खाया जाए तो पेट ख़राब हो जाता है रात का खाना हमेशा आप हल्का रखें कोशिश करें सात से आठ बजे तक खा लें और खाने के बाद थोड़ी सी लाजमी तौर पे वाक जरूर करें अंडे दही सब्ज़ियाँ दाल और एक या दो पतली सी रोटियाँ लाजमी खाएं। लेकिन ठंडे मशरूबाज़ ज़्यादा चीनी बेकरी और तली हुई चीज़ें पेट को लटकाने का काम करती हैं क्या आप समझते हैं कि पेट कम करने के लिए जिम जाना ज़रूरी है क्या आप वाकई अपने लिए रोज़ाना के बीस मिनट नहीं निकाल सकती गहरी सांस की मशक लें आप ये कुछ एक्सरसाइजेज आपको बताने लगे जिसमें आपने गहरी सांस की मशक करनी है और एक ही जगह पर ठहर के आपने तेज़ मार्च करनी है और घुटनों को सीने तक लाना है जो कि आपने बीस मिनट बीस दफ़ा करना है और खड़े होकर आपने दाएं बाएं झुकना है जो कि आपने चालीस से पचास दफ़ा ऐसे करना है और रोज़ाना तेज़ वाक करें तेज़ वाक में आप पंद्रह से बीस मिनट लाजमी करें ये सब मिलकर आपके पेट को अंदर से मजबूत बनाते हैं अब सवाल ये है कि क्या आप अपने जिसम को सेट देखना चाहती हैं या नहीं जरा दिल पे हाथ रख कर बताएँ कौन कौन चाहता है कि कपड़े पहनते वक्त पेट छुपाने की फिक्र ना हो कौन कौन चाहता है कि लोग पूछें कि तुमने क्या किया है अपने साथ और कौन कौन वाकई अपने आप को दोबारा सेट फिट और पुरोम देखना चाहता है अगर आप इन में शामिल हैं तो कमेंट्स में सिर्फ आप मैं लिख दें ताकि मुझे पता चले कि आप संजीदा हैं वैसे एक ईमानदार सा सवाल है कि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब किया है अगर नहीं तो अभी सब्सक्राइब करें क्योंकि ये चैनल इन लोगों के लिए है जो वाकई अपने आप को सेट रखना चाहते हैं बहाने नहीं बनाते और आहिस्ता आहिस्ता मुस्तकिल तब्दीली चाहते हैं आखिर में एक आखिरी सवाल लाजमी आपसे पूछूंगी क्या आप अगले साल भी इसी पेट और इसी जिस्म के साथ रहना चाहती हैं या आज से अपने इस रूटीन को बदलना चाहती हैं याद रखें जिस्म तब बदलता है जब फैसला मजबूत हो अगर ये वीडियो आपके दिल को लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा कमेंट्स में अपना शेयर ज़रूर लिखें और बताइएगा कि अगली वीडियो किस मसले पर देखना चाहती हैं मैं आपके कमेंट्स पढ़ती हूँ और यही चैनल आपके साथ मिलकर आपको सेट फिट और मज़बूत बनाने के लिए है